ಬ್ರದರ್ ಆಫ್ ಬ್ರದರ್ ಆಫ್ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಮಹಮ್ಮದ್ ಅಲಿ ಜಿನ್ನಾ ಕಲಮುಟ್ ಆಯ ಬ್ರದರ್ ಆಫ್ ಮಹಮ್ಮದ್ ಅಲಿ ಜಿನ್ನಾ ಕಾಟ ಉಸ್ಕಾ ನಾಮ ಬ್ರದರ್ ಕಿಯಾ ಔರ್ ಎ ಬಿ ಸಿ ಸೇ ಕಹಾ ಕಿ ಯೇ ಕಾರ್ಡ್ ಉಸ್ಕೋ ವಾಪಸ್ ದೇ ದೋ ಉಸ್ಕೋ ಕಹ ದೋ ಅಜ್ ದಾ ಟೈಮ್ ಲೇಕರ್ ಆಯೇ ಔರ್ ಕಾರ್ಡ್ ಪರ್ ಸಿಂಪಲ್ ಅಪ್ನಾ ನಾಮ ಲಿಖೇ ಮೇರಾ ನಾಮ ಇಸ್ತೇಮಾಲ್ ನೀ ಕರೇ ಮತಲಬ್ ಏಕ್ ವಾಕ್ಯ ಭೈ ಕುರ್ಬಾ ಪರ್ ಭೀ ಶಖ್ಸ್ ನೇ ಕರೀಬ್ ನೀ ಆನೇ ದೀ ಜ಼ಿಯಾರತ್ ಮೇ ಥೇ ತೋ ಏಕ್ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ರಸ್ಮ್ ಕಿ ಬಡೀ ಖಿದ್ಮತ್ ಕರ್ತೀ ಥೀ ಬಡೀ ಲಗನ್ ಬಡೀ ಖಿದ್ಮತ್ ಕರ್ತೀ ಥೀ ಕಾಜೆ ಆದಮ್ ಉಸ್ಸೇ ಬಡೇ ಮುತಾಸಿರ್ ಥೇ ಏಕ್ ದಿನ ನರ್ಸ್ ನೇ ಕಹಾ ಕಿ ಆಜ್ ತುಮ್ ಮುಜೇ ಪರೇಶಾನ್ ನಜರ್ ಆ ರಹೀ ಹೋ ಕ್ಯಾ ಬಾತ್ ಹೈ ಉಸ್ನೇ ಕಹಾ ಕಿ ದೀ ಬಾತ್ ತೋ ಬಡೀ ಛೋಟೀ ಸೀ ಹೈ ಲೇಕಿನ್ ಮೈ ಪರೇಶಾನ್ ಜ಼ರೂರ್ ಹೂ ಕ್ಯಾ ಪರೇಶಾನೀ ಉಸ್ನೇ ಕಹಾ ಕಿ ದೀ ಮೇರಾ ಖಾಮತ್ ಭೀ ಗವರ್ನಮೆಂಟ್ ಸರ್ವಿಸ್ ಮೇ ಹೈ ಮೈ ಭೀ ಗವರ್ನಮೆಂಟ್ ಸರ್ವಿಸ್ ಮೇ ಹೂ ಲೇಕಿನ್ ಹಮ್ ದೋ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಸ್ಟೇಷನೋ ಪರ್ ಹೈ ಔರ್ ಏಕ್ ದೂಸರೇ ಹೈ ಕಾಫಿ ದೂರ್ ಹೈ ಔರ್ ಅಲಹದಾ ತೋ ಅಗರ್ ಕಿಸಿ ತರೀಕೆ ಸೇ ಹಮ್ ಇಕಠ್ಠೆ ಹೋ ಗಏ ಕಿಸಿ ಏಕ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಪೇ ಆ ಜಾಯೇ ತೋ ಮೇರಿ ಜಿಂದಗಿ ಆಸಾನ್ ಹೋ ಜಾಯೇಗಿ ಅಬ್ ಯೇ ಬಡೀ ಛೋಟೀ ಸೀ ಬಾತ್ ಥೀ ಔರ್ ಯೇ ಹ್ಯೂಮನಿಟೇರಿಯನ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಹೈ ಅಗರ್ ಕೋಯಿ ಮುಜೇ ಯೇ ಕಹೇ ಕಿ ಯಾರ್ ಫಲಾ ಆದ್ಮೀ ನೇ ಇತನಾ ಕಾಮ್ ಭೀ ಕರ್ನೇ ಸೇ ಇನ್ಕಾರ್ ಕರ್ ದಿಯೇ ಕಿ ವೋ ಭೀ ಹಮ್ ದೋನೋ ಕೋ ಇಕಠ್ಠಾ ಕರ್ ದೇತಾ ತೋ ಮೈ ಯೇ ದಿನ ಮೇ ಸೋಚೂಂಗಾ ಕಿ ಯಾರ್ ಯೇ ಬಡಾ ಬೇಫಾಯ್ದಾ ಆದ್ಮೀ ಹೈ ಇತನೀ ಛೋಟೀ ಸೀ ಲಡ್ಕಿ ನಹೀ ಕರ್ ಸಕ್ತಾ ಥಾ ಕಾಯ್ದಾ ಆದ್ಮೀ ಉಸ್ಕೋ ಕಹಾ ಕಿ ತುಮ್ ಜೋ ಕಹ ರಹೀ ಹೋ ಬಾತ್ ತೋ ಠೀಕ್ ಹೈ ತುಮ್ಹಾರಾ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಹ್ಯೂಮನಿಟೇರಿಯನ್ ಹೈ ಬಟ್ ಆಯ್ ಸಾರೀ ಮೈ ನಹೀ ಕಹೂಂಗಾ ಇಸ್ಕೆ ಬ್ಯಾಕ್ಗ್ರೌಂಡ್ ಕ್ಯಾ ಥೀ ಕಿ ಮೈ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಮೇ ಸಿಫಾರಿಶ್ ಕೆ ಕಲ್ಚರ್ ಕೋ ಪ್ರಮೋಟ್ ನಹೀ ಕರ್ನಾ ಚಾಹತಾ ಆ್ಯಂಡ್ ಐ ಡೂ ನಾಟ್ ವಾಂಟ್ ಟು ಸೆಟ್ ಅಪ್ ಆ್ಯನ್ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಫ್ ಸಿಫಾರಿಶ್ ಇನ್ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಯಹೀ ಬಾತ್ ಉನ್ಹೊನ್ನೆ 11 ಅಗಸ್ತ್ ಕೆ ತಕರೀರ್ ಮೇ ಕಹೀ ಥೀ ಕಿ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಹಾಲಾತ್ ಕಿ ನಜರ್ ನಹೀ ಆತೀ ಕಿ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಕಾ ಸಬ್ಸೇ ಬಡಾ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಕಾ ಸಬ್ಸೇ ಬಡಾ ಖಾನ್ ಬಹಾದರ್ ಸಬ್ಸೇ ತಾಕತ್ವರ್ ಆದ್ಮಿ ಸಿಫಾರಿಶ್ ಹೈ ಔರ್ ಕರಪ್ಷನ್ ಹೈ ಉನ್ಹೊನ್ನೆ ಕಹಾ ಥಾ ಯೇ ಆಪ್ಕೆ ದೋ ಇಶ್ಯೂಸ್ ಹೈ ಇನ್ಕೆ ತರಫ್ ನಹೀ ಆತೀ ಯೇ ಔರ್ ಬಾತ್ ಮೇ ಉಲಝ ಜಾತೇ ಭೈ 11 ಅಗಸ್ತ್ ಕೆ ತಕರೀರ್ ಕೋ ಪಡೋ ಉಸ್ಮೇ ಉನ್ಹೊನ್ನೆ ಜೋ ಪಾಯಿಂಟ್ ಔಟ್ ಕಿಯಾ ವೋ ಯೇ ಕಹಾ ಕಿ ಭೈ ಆಪ್ಕಾ ಸಬ್ಸೇ ಬಡಾ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಜೋ ಹೈ ವೋ ಕರಪ್ಷನ್ ಔರ್ ಸಿಫಾರಿಶ್ ಹೈ ಹೋರ್ಡಿಂಗ್ ಹೈ ಬ್ಲ್ಯಾಕ್ ಮಾರ್ಕೆಟಿಂಗ್ ಹೈ ಕಾನೂನ್ ಕಿ ಯಹಾಂ ಕಿಸಿ ಕಿಸಿ ಕೋಯಿ ಹೈ ನಹೀ ಹಾಕಿಯತ್ ಔರ್ ಮೈ ಇನ್ ಚೀಜೋ ಕೋ ಇನ್ಶೋರ್ ಕರೂಂಗಾ ಕಿ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಮೇ ಯೇ ಚೀಜೇ ನಾ ಹೋ ಔರ್ ಆಪ್ ಅಗರ್ ಯೇ ಚೀಜೋ ಸೇ ನಿಜಾತ್ ಹಾಸಿಲ್ ಕರ್ ಲೇ ಕೃಪಾ ಪರ್ವೀಶ್ ಹೈ ಸಿಫಾರಿಶ್ ಹೈ ಕರಪ್ಷನ್ ಸೇ ತೋ ಆಪ್ಕಿ ತರಕ್ಕಿ ಕಿ ಕೋಯಿ ಹದ್ ನಹೀ ಹಮೇ ಯೇ ಬಾತ್ ತೋ ನಜರ್ ನಹೀ ಆತೀ ಕಿ ಆಪ್ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಮೇ ಯೇ ಜೋ ಸಾರೇ ಕಾ ಸಾರಾ ಫಸಾದ್ ಹೈ ಯೇ ಕಿಸ್ ಬಾತ್ ಕಾ ಹೈ ಇನ್ಹೀ ಬಾತೋ ಕಾ ಹೈ ದೇರ್ ಇಸ್ ನೋ ರೂಲ್ ಆಫ್ ಲಾ ನೋ ಜೋ ಕಾದರ್ ಬಾರ್ ಬಾರ್ ಇನ್ಸಾನಿ ಬರಾಬರಿ ಕಹತೇ ಥೇ ಮುಆಶಿ ಅದಲ್ ಕಿ ಬಾತ್ ಕರತೇ ಥೇ ವೋ ಕಹೀ ಹೈ ನಹೀ ಕರಪ್ಷನ್ ಪರ್ ಮುಜೇ ಕುಛ ಕಹನೆ ಕಿ ಜ಼ರೂರತ್ ನಹೀ ಹೈ ಹಲಾತ್ ಭರೇ ಪಡೇ ಹುಏ ಹರ ರೋಜ್ ಏಕ್ ನಯಾ ಸೇ ನಯಾ ಸ್ಕ್ಯಾಂಡಲ್ ಅಬ್ ಮುಜೇ ಯೇ ಬತಾಯಿಯೇ ಕಿ ಜೋ ಮುಲ್ಕ್ ಸಚ್ ಕಿ ಬುನಿಯಾದ್ ಕೆ ಬಾರ್ದ ವಜೂದ್ ಮೇ ಆಯಾ ಥಾ ಜಿಸ್ಮೇ ಮೈನೇ ಯೇ ಬಾರ್ ಬಾರ್ ಕಹಾ ಕಿ ಜಿಸ್ಮೇ ಲೋಗೋ ನೇ ಕಾರ್ಯಾದ ಕೋ ವೋ ಕಿಸ್ ಲಿಯೇ ದಿಯೇ ಥೇ ವೋ ಸಚ್ ಬೋಲ್ತಾ ಹೈ ಕ್ಯಾ ಉಸ್ ಮುಲ್ಕ್ ಮೇ ಜೋ ಸಚ್ ಕಿ ಬುನಿಯಾದ್ ಕೆ ಬಾರ್ದ ವಜೂದ್ ಮೇ ಆಯಾ ಝೂಟ್ ಕೋ ಅಗರ್ ಇಸ್ ತರಹ ಪ್ರಮೋಟ್ ಕಿಯಾ ಜಾಯೇ ತೋ ಮುಲ್ಕ್ ಮೇ ಕನ್ಫ್ಯೂಜನ್ ಯಾ ಖಲ್ಫಿಯಾರ್ ನಹೀ ಫೈಲೇಗಾ ಕೌಮ್ ಮಾಯೂಸ್ ನಹೀ ಹೋಗಿ ಮುಲ್ಕ್ ಕೆ ಮುಸ್ತಕ್ಬಿಲ್ ಕೆ ಉಸ್ಕೆ ಸಾಯೇ ನಹೀ ಪಡೇಗೇ ಅಬ್ ಆಪ್ ಅಪ್ನೇ ಮುಲ್ಕ್ ಮೇ ಜೋ ಹೋ ರಹಾ ಹೈ ವೋ ಸಬ್ ಆಪ್ ದೇಖ್ ರಹೇ ಹೈ ಕಾಯ್ದೆ ಕೋ ಸಾರೀ ಜಿಂದಗಿ ಮಜ್ಬೂತ್ ಮುನಾಫರತ್ ಕೆ ಖಿಲಾಫ್ ತಕರೀರೇ ಕರ್ತಾ ಹೈ ಸೂಬಾಯಿ ಮುನಾಫರತ್ ಇಸ್ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಕಿ ಜೋ ಆಖ್ರಿ ತಕರೀರ್ ಹೈ ಮಾರ್ಚ 48 ವೋ ಯಹೀ ಹೈ ಕಿ ಖುದಾ ಕೇ ಲಿಯೇ ಮುನ್ಸಿಬ್ ಉನ್ಕಾ ಜ਼ਹਿਰ ಉನ್ಹೋನೇ ಕಹಾ ಕಿ ಯೇ ಸೂಬಾಯಿ ಕೆ ಜ਼ਹਿਰ ਕੋ ਆਪਣੇ ਜਿਸਮ ਪੇ ਨਿਕਾਲ ਦੋ ಅಬ್ ಹಮಾರೇ ಮುಲ್ಕ್ ಮೇ ಮಜ್ಬೂತ್ ಮುನಾಫರತ್ ಅಪ್ನೇ ರೂಪ್ ಪೇ ಸೂಬಾಯಿ ಮುನಾಫರತ್ ಅಪ್ನೇ ರೂಪ್ ಪೇ ಸಿಫಾರಿಶ್ ಅಪ್ನೇ ರೂಪ್ ಪೇ ಕರಪ್ಷನ್ ಅಪ್ನೇ ರೂಪ್ ಪೇ ಝೂಟ್ ಕಾ ಪೂರೇ ಮುಲ್ಕ್ ಪೇ ರಾಜ್ ಕಾನೂನ್ ಕಾ ಕಹೀ ನಾಮ ನಿಶಾನ್ ನಹೀ ಫಿರ್ ಆಪ್ ಪೂಛ್ತೇ ಹೈ ಕಿ ಮುಲ್ಕ್ ಕಾ ಯೇ ಹಶರ್ ಕ್ಯೂ ಹುಆ ಯೇ ಆಪ್ ಸೋಚ ಲೇ ಕಿ ਉਸ ਕਿਆਦਤ ਮੇ ਔਰ ਇਸ ਕਿਆਦਤ ਮੇ ਕਿਆ ਫਰਕ ਹੈ ਔਰ ਯੇ ਸਾਰੇ ਕਾ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਜੋ ਹੈ ਯੇ ਕਿਆਦਤ ਕੇ ਬਹਰਾਨ ਸੇ ਪੈਦਾ ਹੁਆ ਏਕ ਛੋਟੀ ਸੀ ਬਾਤ ਦਰਸ ਕਰਤਾ ਚਲੂ ਕਿ ਯੇ ਅਜੀਬ ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਹੈ ਲਿਆਕਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਮਰਾ ਤੋ ਬੈਂਕ ਬੈਲੈਂਸ 329 ਰੁਪਏ ਲਿਆਕਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਤੋ ਬੈਂਕ ਬੈਲੈਂਸ 329 ਰੁਪਏ ਜੇਲ੍ਹ ਮੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ 30 ਜਾਂ 40 ਰੁਪਏ ਥੇ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਥੇ ਘਰ ਮੇ ਸਿਰਫ ਏਕ ਕਾਰ ਜਿਸ ਪਰ ਉਨਕੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਸਕੂਲ ਜਾਤੇ ਥੇ ਵੋ ਵੀ ਦਫ਼ਤਰ ਜਾਤੇ ਥੇ ਔਰ ਆਲਮ ਯੇ ਕਿ ਸਰ ਛੁਪਾਨੇ ਕੋ ਘਰ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਉਨਕਾ ਕੋਈ ਘਰ ਨਹੀਂ ਥਾ ਮੈਨੇ ਕਹੀਂ ਕਿਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਨਵਾਬ ਥੇ ਔਰ ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਲੈਂਡ ਲਾਰਡ ਥੇ ਕਿ 3 ਜਾਂ 4 ਘੰਟੇ ਤੱਕ ਗਾੜੀ ਉਨਕੀ ਜ਼ਮੀਨੋਂ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰਤੀ ਥੀ ਕਿ ਗਾੜੀ 3-4 ਘੰਟੇ ਤੱਕ ਉਨਕੀ ਜ਼ਮੀਨੋਂ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰਤੀ ਥੀ ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਲੈਂਡ ਲਾਰਡ ਥੇ ਵੋ ਕਰਨਾਲ ਕੇ ਯਹਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਮਰਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਕਿ ਜਬ ਤੱਕ ਆਖਰੀ ਮਹਾਜਰ ਸੈਟਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਰਲਾ ਮੇਰੇ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਅਬ ਆਪ ਤੀਨ ਲੋਕੋ ਕੋ ਦੇਖੀ ਕੇ ਕਿਆ ਲੋ ਔਰ ਫਿਰ ਯੇ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਉਨਕੀ ਬੇਗਮ ਜਗਾ ਜਾਕਰੀ ਕੋ ਨੀਦਰਲੈਂਡ ਮੇ ਹਾਲੈਂਡ ਮੇ ਸਫੀਰ ਬਣਾ ਕਰ ਭੇਜਾ ਗਈ ਉਨਕੀ ਵਫਾਤ ਕੇ ਬਾਅਦ ਉਨਕੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਜਬ ਵੋ ਹਾਲੈਂਡ ਮੇ ਗਈ ਤੋ ਵਹਾਂ ਮਲਕਾ ਸਿੰਘ ਕੀ ਬੜੀ ਦੋਸਤੀ ਹੋ ਗਈ ਇਸ ਬਾਤ ਕਾ ਮੁਝੇ ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ ਪਰ ਇਲਮ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਮੈਨੇ ਉਸ ਮਹਲ ਮੇ 2 ਜਾਂ 3 ਦਫ਼ੇ ਖਾਣਾ ਖਾਇਆ ਤੋ
बरका से उनकी बड़ी दोस्ती हो गई, हालांकि मिलकर आपस में वो फ्लाश भी खेलती थी, गपशप भी लगाती थी। फिर रनाल यखत अली इतनी एक्टिव थी कि वो वहाँ हॉलैंड में एम्बेसडर्स एसोसिएशन की प्रेजिडेंट इलेक्ट हो गई। एम्बेसडर का मतलब है दुनिया भर के जो 170-180 मुल्कों के सफीर थे उनकी एसोसिएशन की वो प्रेजिडेंट इलेक्ट हो गई। शी वाज सच ए कॉम्पिटेंट लेडी, टैलेंटेड लेडी थी वहाँ। अच्छा, मलका से जब उनकी दोस्ती हो गई तो मलका ने उनको एक अपना पुराना महल प्रेजेंट किया तोहफे के तौर पर। उसके पीछे एक लंबी बैकग्राउंड है, लेकिन बहरहाल ये उन्होंने एक महल किस्म की चीज़ उनको प्रेजेंट की। उन्होंने वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को तोहफा तन दे दी। आज तक आपके सफीर का हॉलैंड में डेन हाग में जो सरकारी घर है जिसमें वो रहता है वो है जो रनाल याकूत अली को मलका ने तोहफे में दिया था। और रनाल याकूत अली के पास पूरे पाकिस्तान में सर्च मारने की जगह नहीं थी, एक मिला वो इसको दे दिया, गुलाम अहमद। गुलाम अहमद बड़ा ही कंट्रोवर्शियल करेक्टर है हमारी हिस्ट्री का। गुलाम अहमद ने बड़ी तबाही फेरी, नाजुद्दीन को डिसमिस किया, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली को डिजॉल्व किया। बड़ी ये नज़रिया आप जरूरत किसी दौर की पैदावार है, मुल्क के साथ उनका जो कुछ लंबी दास्तान है। तो इसलिए हर साहब गुलाम अहमद बड़ा बड़ा तबारा भेजते हैं। तो पाकिस्तान में जमहूरियत का जनाजा निकालने में उसका बड़ा रोल है। 58 का मार्शिला लगाने की फजा उसने हमवार की, ये सारी बातें अपनी जगह दुरुस्त। लेकिन उसका एक पहलू ये भी है कि कोई शख्स उसके दामन पर माली एक पाई के लिस्ट उसका इल्ज़ाम नहीं लगा सकता। पिछले दिनों मुझे उसका बेटा मिला, तो वो वैगन में सफ़र करता है। पाकिस्तान के एक सबक गवर्नर जनरल जो आमिर था, डिक्टेटर मालिक था इस मुल्क का, उसका बेटा आज भी वैगन में सफ़र करता है, उसके पास जाती कार नहीं है। और गुलाम अहमद का एक और पहलू, मैं मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजन सर्विस का सेक्रेटरी था, तो मुझे ये फाइल पढ़ने का इतफाक हुआ। मदीना मुनवरा में जो पाकिस्तान हाउस नंबर 1 है, वो किंग सऊद ने गुलाम अहमद को गिफ्ट किया था। और गिफ्ट इसलिए किया था कि गुलाम अहमद एक तो बहुत ज़्यादा उम्र करता था, जाता था, और उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये थी कि मुझे जद्दतुल वकी में दफन किया जाए, जिसके लिए वो मरने से पहले गवर्नमेंट ऑफ सऊदी अरेबिया से मुकर इजाज़त भी हासिल कर ली थी। और बड़ी अकीदत मदीना मुनवरा से, चुनाचे किंग सऊद ने उसकी अकीदत से मुतासर होकर और पाकिस्तान की मोहब्बत में गवर्नर जनरल को एक अदद छोटी सी बिल्डिंग बड़ी खूबसूरत सी गिफ्ट कर दी। उन्होंने वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को दे दी। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि यार ये जितनी नस्ल थी हमारे बुजुर्गों की जो काज आलम के साथ रहे, तारी मोहम्मद अली एज ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान फॉरन ट्रीटमेंट के लिए, इलाज के लिए मुल्क से बाहर गए तो कर्ज लेकर गए, और वो कर्ज कई साल तक उनकी तनख्वाह से कटता रहा वापस आने के बाद। तो मैं ये देखता हूँ कि ये जो लोग काज आलम के साथ थी हमारी बड़ी नस्ल, ये कुर्बानी और एहसार और खलूस और मोहब्बत में ये तो वहादियत है। चुनाचे मैंने पिछले साल इन्हीं दोनों सदर ममनून हुसैन ने एक फंक्शन पर बुला रखा था प्रेजिडेंसी में, 250 लोगों ने इकट्ठे किए थे। तो वहाँ तकलीफ करते हुए मैंने ये भी कही कि यार वो नस्ल देने वाली थी, ये नस्ल लेने वाली है। वो आपके जो काजीन थे वो हमको देने वाले थे, ये जो है ये लेने वाले थे। वो एसार कुर्बानी यहाँ सब लाले और हिर्स और लूट मार और करप्शन, और यही आपकी सबसे बड़ी ट्रेजेडी है कि आपके मुल्क में अनफॉर्चुनेटली कोई आपको इस तरह की क्यादत मैसर नहीं। काज आजम के साथ जितने लोग थे और जितने लोगों ने उनके साथ काम किया, उनको उनकी अगर आप जिंदगी को मुलाजा फरमाएं तो इस कदर ईमानदार और इस कदर कुर्बानी करने वाले और उनको कौम की मोहब्बत और खिदमत का इस कदर जज्बा कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते, आप सोच नहीं सकते कि ये लोग क्या ऐसे लोग हो भी सकते हैं। मैंने देखा कि काज आजम के करीब जो भी आया, जो जिसने भी उनके साथ 5-4 साल काम किया, वो उसी सांचे में ढलता चला गया। और ये इसलिए था, मैं ये अपने तौर पर ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि क्योंकि काज आजम की अपनी शख्सियत भी एक सांचे में ढली हुई थी, अंदर वो हुक्म स्कूल की रोशनी थी, वो जो हुक्म स्कूल की रोशनी थी उसने काज आजम को काज आजम बना दिया। और जो पत्थर उस हीरे के पास आया वो भी हीरा बनता चला गया, ये उनकी शख्सियत के स्तर का फैज था। बातें करने को आधा रहा है, मैं देख रहा हूँ कि 1:15 हो गया है, इसलिए मेरा ख्याल आज की इस महफिल में इतनी ही बातें काफ़ी, मेरे दिल में और बेपना बातें आ गई और मुझे ये नहीं समझ आ रही कौन सी कहूँ कौन सी ना कहूँ। लेकिन मुख्तसर तरीन एक छोटी सी आखिरी बात मुझे याद आई, मैं कहता चलूँ, देखिए यार मेरा एक और बड़ा अजीब गरीब मुशाहदा है। अल्लाह ताला का एक अपना निज़ाम है, इस पर ज़रा गौर कीजिएगा। अल्लाह ताला का एक अपना निज़ाम है,
اور اللہ تعالیٰ کے اس نظام میں بعض اوقات آپ کو اپنے کام کی، اپنے خلوص کی اور اپنے اظہار کی رسید ملتی ہے، رسید جس کو میں ریکگنیشن دیتی ہے، اور وہ ثبوت ہوتا ہے کہ کھلی آنکھوں سے سوچو، کھلی آنکھوں سے غور کرو تو تمہیں یہ نظر آئے گا کہ یہ تو رسید ہے اس شخص کی، اس شخص کے کام کی۔ میں نے بیٹھ کر جو کیلکولیٹ کیا، آپ بھی 48 سے بیٹھ جائیں، 11 ستمبر 48 کو قائد اعظم کا انتقال ہوا، 48 سے بیٹھ کر آج تک 25 دسمبر 2016 تک، آپ سب ایک چارٹ بنا لیجیے، میں نے بنایا ہوا ہے، میرے پاس موجود ہے، 2016 تک 25 دسمبر اتوار، 16 اکتوبر یوم شہادت لیاقت علی خان اتوار، 14 اگست 2016 اتوار۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عجیب و غریب رسید ملتی ہے کہ یہ جو تین ایونٹ ہیں، قائد اعظم کا انتقال، قائد اعظم کی پیدائش، شہادت لیاقت علی خان، پاکستان کا مرد وجود میں آنا 14 اگست کو، یہ 1947 سے لے کر قائد اعظم 48 سے لے کر آج تک ایک ہی دن ہوتا ہے۔ اگر قائد اعظم کا انتقال 11 کی بجائے 12 تاریخ کو ہوا ہوتا تو یہ صورت نہ ہوتی، اگر لیاقت علی خان 16 اکتوبر کی بجائے 15 اگست کو شہید ہوتے تو یہ صورت نہ ہوتی، لیکن میں نے چارٹ بنا کر رکھا ہوا، میری کتاب میں 2014 تک کا وہ چارٹ شامل ہے، ہر سال ان چاروں ایونٹس کا دن ایک ہوتا ہے، اس پورا سال اتوار ہے، اتواری کو 14 اگست، اتواری کو 25 دسمبر ہے، اتواری کو 11 ستمبر ہے، آج 11 ستمبر ہے، اور اتوار ہی کو 16 اکتوبر ہے۔ یہ چار ایونٹ جو ہیں ان کا ہر سال آپ بیٹھ جائیے، اپنے سامنے ڈائری نکال لیجئے، اور آپ کو حیرت ہوگی یہ دیکھ کر کہ یار میں سوچتا ہوں کہ یار یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رسید ہے، کوئی اور تو بولو اسلام مسلمانوں، یہ دیکھو میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ قائد اعظم اور پاکستان لازم مخدوم ہیں، یہ لازم مخدوم ہیں، ایک ہی دن ہے ان کا پیدائش کا، موت کا، پاکستان کے بعد وجود میں آنے کا۔ یہ تو آپ کو علم ہے نا کہ پاکستان لیلت القدر کی رات، 14 اور 15 کی رات لیلت القدر کی رات تھی، اور یہ بھی آپ کو علم ہے کہ 15 اگست جس دن ہم نے پہلا یوم آزادی بنایا 1947 میں، وہ جمعۃ الوداع تھا۔ تو یہ مبارک لمحے اور یہ مبارک باتیں جو ہیں ان کو بھی ذہن میں رکھیں تو آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ یہ رسید ہے۔ آپ کو ایک اور بات سن کر حیرت ہوگی، قائد اعظم کی بیٹی دینا، قائد اعظم کی ایک ہی بیٹی تھی دینا، 1919 میں پیدا ہوئی، 1918 میں قائد اعظم نے شادی کی تھی، اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کیونکہ یہ بتانے سے ضروری ہے، لوگ بڑا کنفیوژن کریٹ کرتے ہیں۔ قائد اعظم نے رتی سے شادی کرنے سے پہلے رتی کو مشرف اسلام کیا، کنورٹ کیا، مسلمان بنایا، یہ ایک شرط تھی کہ مسلمان اسلام قبول کرو، اور آپ کو یہ علم نہیں ہوگا ان کو اسلام قبول کروانے وہ جامعہ مسجد بمبے میں گئے، جامعہ مسجد بمبے کے امام جن کے ہاتھ پر انہوں نے اسلام قبول کیا وہ مولانا شاہ نورانی کے تایا تھے، مولانا نذیر صدیقی۔ شاہ احمد نورانی، یہ میں اس لیے بات کہہ رہا ہوں آپ کو ذرا اندازہ ہو جائے کہ ان کا کس فرقے سے تعلق تھا یا وہ کس چیز کے ماننے والے تھے۔ انہوں نے اپنی بھرنے والی بیوی کو اسلام قبول کرایا جامع مسجد بمبے میں مولانا نذیر احمد صدیقی کے ہاتھ پر، اور مولانا نذیر احمد صدیقی مولانا شاہ احمد نورانی کے تایا تھے، سب تایا، اور وہ انتہائی نیک آدمی تھے، بے پناہ عمرے کیے، بے پناہ حج کیے، اور وہ جنت الملکی مدینہ منورہ میں دفن ہے مولانا نذیر صدیقی۔ اچھا، آپ ان کی ایک بیٹی تھی، آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ دینا جو ان کی اکلوتی بیٹی ہے وہ 14 اور 15 اگست کی مڈ نائٹ کو پیدا ہو، 14 اور 15 اگست کی مڈ نائٹ، 1919 کی 14 اگست اور 15 اگست کی درمیانی شب کو۔ وہ کسی مصنف نے بڑا اچھا فقرہ لکھا ہے کہ قائد اعظم کی پہلی اولاد 14 اگست اور 15 اگست کی درمیانی شب 1919 میں پیدا ہوئی، جس کا نام دینا رکھا گیا، دوسری اولاد 14 اگست اور 15 اگست 1947 کی مڈ نائٹ کو پیدا ہوئی، اور اس کا نام پاکستان رکھا گیا۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں۔ اور ایک آخری بات، اگر آپ نے ہیکٹر پلتھو کی کتاب پڑھی ہو، ہیکٹر پلتھو ظاہر ہے برطانوی اور ایک بہت بڑا اس کا نام ہے،
फारसी किताबों का मसाजा है, उसने कादियान की एक तरह की अफिशियल बायोग्राफी लिखी है। कादियान के इंतकाल के बाद वो पाकिस्तान आए, यहाँ काफ़ी दिन रहे, रकाट खंगाले, बेपनाह लोगों से मिले, बम्बे में बहुत दिन रहा, मेरा कई महीने रहा कादियान के पुराने साथियों से, मोहल्लेदारों से, गलों गलियों सड़कों से, वकीलों से, और जिन रास्तों से गुजरते थे उन लोगों से भी इतना तो उसने रकाट किया है न्यूज़ पे। उसने अपनी किताब का आखिरी पैरा बड़ा दिलचस्प है, उस किताब के एंड पे जाके किताब खत्म हो जाती है कि 11 सितंबर को कादियान का इंतकाल हुआ। इस पे ज़रा आप थोड़ी सी मौका मिलेगा तो मजीद भी सोचिएगा। वो कहते हैं कि कादियान का इंतकाल हुआ, पूरा कराची से गुआर, एक लोगों का हजूम उमड़ आया, जो गवर्नर हाउस की दीवार के बाहर खड़ा रो रहा है, दुआएं मांग रहा, और उसके बाद कादियान आजम की जब वक्त आता है लहलाने का मस्जिद को कफन पहनाने का, तो एक शख्स आता है, ये हकीम लिथो लिख रहा है, कोई पाकिस्तानी मुसन्निफ नहीं, मैं ये कहूँ तो मुझे सैकड़ों हजरात और बहुत सारे हजरात ताना देंगे, यार ये तो खौफ अगली हर बात को इस तरह का नाम दे देते, मुझे ये ताने मिलते हैं, मैं इसलिए ये कह रहा हूँ। वो लोग कहते हैं ऐसे ही डॉक्टर साहब ऐसे ही फिगर में जैसे उनका तखयल। अब ये हेक्टर प्लिथो लिख रहा है, मुझे वैसे पता था इस बात का, लेकिन हेक्टर प्लिथो की किताब में मैंने इसकी तस्दीक जो की तो मुझे हैरत हुई। हेक्टर प्लिथो ये कहता है कि जब कफन दफन का वक्त करीब आया तो एक शख्स आया और हजूम उसको रास्ता देता चला गया, कायदे आजम के पास पहुँच गया, मैयत के पास पहुँच गया, और उसके पास मदीना मुनव्वरा से लाया हुआ एक कफन था, मदीना मुनव्वरा से लाया हुआ एक कफन था उसके हाथ में, जो वो आबे दमदम में वहाँ से धो के लाया था, सुखा के लाया था, और उसके हाथ में इधर था। उसने कायदे आजम की मैयत को नहलाया, उस कफन में वो कफन पहनाया, और उसके बाद वही इतर जो वो मदीना मुनव्वरा से लेकर आया था वो उसने उसके ऊपर छिड़का। उसकी मज़ीद तफसील जो मैंने मज़ीद पढ़ी और मज़ीद तहकीक की तो पता चला कि जब दफनाने का वक्त आया तो कब्र पे मौलाना शबीर अहमद उस्मानी, जिन्होंने उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई थी, ये भी एक अजीब व गरीब वाक़या है कि 1943 में मौलाना अशरफ थानवी बहुत बड़ी हस्ती थे यार, मुझे ये कहने की ज़रूरत है कि मौलाना अशरफ थानवी वली कामल और लाखों मरीद हिंदुस्तान, बहुत बड़ी हस्ती, बहुत नेक हस्ती, जिनकी आपने किताबें पढ़ी होंगी, तफसीर कुरान भी है और सीरत पर भी किताबें वगैरह वगैरह। अब इस तरह का इस बुलंद पाया शख्स जिसको आपको तजीज़ होती है वो झूठ उसको बोलने की ज़रूरत नहीं है, कोई मकसद नहीं। तो 43 में उन्होंने ये बात कही अपने दो दोस्तों को बुलाकर, एक मौलाना शबीर उस्मानी थे, मौलाना शबीर उस्मानी उनके रिश्तेदार नहीं थे, उनके हल्का इरादत से थी, और उनका भांजा या फाहर दादा जफर उस्मानी, इन दोनों को बुलाया और ये कहा कि भाई मैंने आज मुराकबा किया है, ये किताब बात छपी हुई है, मुंशी अब्दुर्रहमान ने भी लिखी है और भी कई लोगों ने तस्दीक की है इसकी। उन्होंने कहा कि आज मैंने मुराकबा किया है और मैंने ये मुराकबे में देखा है कि 1940 के रेवोल्यूशन के 43 की बात है, क्योंकि 43 में उनका इंतकाल हो गया था, कि मैंने ये मुराकबा किया है और मैंने ये देखा है कि 1940 की करारदाद कामयाब होगी, ये अल्फाज थे, 1940 की करारदाद कामयाब होगी, आप में से एक उस्मानी मेरा दरवाजा पढ़ाएगा, एक कादियानी आजम का पढ़ाएगा 43 में। चुनाचे मौलाना अशरफ थानवी का जनाजा मौलाना जफर उस्मानी ने पढ़ाया, कादियानी आजम का जनाजा मौलाना शबीर उस्मानी ने पढ़ाया, और आपको ये बात पता होनी चाहिए ख़ासतौर पर ये जो लादीन और बेदीन लोग पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, इनको ये बात बताने वाली है, खुदा के बंदों कादियानी आजम जैसा आदमी जो एक एक कदम फूंक कर रखता था, सोच समझ कर रखता था, उन्होंने 14 अगस्त को पाकिस्तान का जब झंडा कराची में लहराने की तकरीब में गए, शबीर उस्मानी को साथ लेकर गए और मौलाना शबीर उस्मानी से पाकिस्तान का झंडा लहराया, कादियानी आजम ने नहीं लहराया, मौलाना शबीर उस्मानी से कहा कि आप झंडा लहराएं, और मौलाना अशरफ थानवी के भांजे जफर उस्मानी को ढाका में कहा कि आप झंडा लहराएं, ढाका में मौलाना जफर उस्मानी ने झंडा लहराया, यहाँ मौलाना शबीर अहमद उस्मानी ने झंडा लहराया। यार ये एक पैगाम है तुम लोगों के लिए, कादियानी आजम क्या चाहता था,
उसको किस किस्म की सल्तनत या किस किस्म की रियासत का उसका तस्वर था, जितने लोग सैकड़ों लोग उठते आ जाते हैं मौलवियों को हनिया देने वाले, ये क्या समझे इन बातों को। अच्छा जी, आप ये मैं जो आखिरी बात आपसे कह रहा था कि जब उनके दफनाने का वक्त आया, उनको दफनाने का वक्त आया तो कब्र पे सरदार अब्दुल्ला मिनिस्टर और ये बाकी हजरात खड़े हुए थे, तो वो मुसन्नफ लिखता है कि कितने में यही दरवेश मदीना मुनव्वरा वाला महाराज बिरद उस्मानी कब्र पे खड़े हैं, सरदार अब्दुल्ला मिनिस्टर खड़े हैं और कुछ हजरात खड़े हैं, इधर मादर मिलत मोहतरम खड़ी है। वही शख्स आता है, शबीर उस्मानी से जानते थे, उन्होंने कहा था आ गए हो अपने दोस्त को संभालो, आ गए हो अपने दोस्त को संभालो। वो शख्स कब्र पे उतरा और उसने तन्हा अकेले ने कादिया को अपने बाजू में उठाकर कब्र में लिटाया और बाद में ये कहा कि यार ये तो इतने कमजोर हो चुके थे कि इनका वजन तो 22-23 किलो से ज्यादा था ही नहीं। ये उसका बयान है कादिया कब्र, जब मैंने इनको रखा कब्र में एक बार हार्डली 22-23 kg, इतने से ज्यादा इनका वजन नहीं था। अब ये जरा सोचिए कि ये बंदा कौन था। वो बाद में बिना मनोकर चले गए, वहीं रहे, वहीं से वो आए थे और मौलाना शबीर अहमद उस्मानी उनको जानते थे, क्योंकि शबीर अहमद उस्मानी का बयान है कि वो इससे पहले भी कभी कभार कायदाद से लिखते थे और कायदाद की रहनमाई किया करते थे, जिसमें उन्होंने कुछ वाक्यात भी लिखे हैं। मतलब यह कहने का कि अब आप इस पर ज़रा मजीद गौर कीजिएगा कि भाई वो कौन था। गाजी गाजी साहब उनका नाम था, उनको गाजी कहते थे, तो वो गाजी मदीना मुनव्वरा से उनके लिए लेकर आता है कफन वहाँ पर जमजम में झुला हुआ, वहाँ से खुशबू लाता है, खुद अपने हाथों से दफनाता है, वापस चला जाता है। तो ये मतलब ये कहने का कि उसका आधे आदमी को तब ये लोग इस तरह की बात करते हैं। मुझे पीर जमात अली शाह साहब का बयान याद आता है। पीर जमात अली शाह तो आपके हैं ना, ये भी आप जानते हैं कि पीर जमात अली शाह साहब कितनी बड़ी रूहानी शख्सियत थे। हिंदुस्तान में उनके लाखों मरीज, बहुत बड़ी हस्ती थे और बहुत बड़ी रूहानी गद्दी है उनकी, बहुत बड़ी रूहानी शख्सियत थे। उन्होंने जैसे आपने एक बार नहीं कम कभी 4 बार कहा तो आप नहीं जानते मुहम्मद जिना वली अल्लाह है, आप जाहिर पे जाते हैं, आप जहर पे जाते हैं, आपको बातन का नहीं पता मोहम्मद अली जिना वली अल्लाह है। मतलब वो एक नेक आदमी था जिसने आपको ये मुल्क बनाकर दिया। हम एक आइडल को अपने दिल में रखें और इस कौम में ये शौर पैदा करें कि ये उस तरह के लोगों को वोट दें हमरा ना हो जो कायदे का कम कम को 2-4 सूबियाँ तो हों, कम कम को मुल्क का मुल्क की खिदमत का जज्बा हो, मोहब्बत हो, कम कम सच बोलने वाले हों, कम कम करप्ट ना हो। मैंने तकरीर बहुत लंबी कर दी थी, मैं आप तमाम हजरात का बहुत शुक्रगुजार हूँ। मुझे अफसोस है कि बहुत सी बातें रह गई और ये भी अफसोस है कि मैंने आपको कोई 1.25 घंटा या 1.5 घंटा 1 घंटा 35 मिनट बैठाए रखा। मैं आपको इतनी ममनून हूँ कि आपने मुझे 1 घंटा 35 मिनट बर्दाश्त किया। वैसे मैं कभी कभी सोचता हूँ कि यार पाकिस्तानी कौम है बड़ी सख्त जान, मैंने 10-10 साल मिलिट्री दिखते थे बर्दाश्त किए थे, मैंने 1.5 घंटा बर्दाश्त ذات مطلب ایک تو نماز کے حوالے سے آپ اطمینان رکھیے گا کہ بعض بات ڈاکٹر ظفر علی چوہی صاحب کی تحریر کے بعد ہوگی۔ ایک دو باتیں ڈاکٹر صاحب نے جس طرح خود مجھے فرمایا تھا کہ 50 منٹ وہ تقریر فرمائیں گے لیکن 1 گھنٹہ 30 منٹ انہوں نے فرمایا، یہ اس ایوان سیرت رسول کا ایک زندہ معجزہ ہے اور یہ سیالکوٹ کے سامعین پہ بھی ہے کہ پن ڈراپ سائلنس ہی۔ اور میں ڈاکٹر صاحب کو اپنی خود ستائشی میں نہیں کہوں گا کہ ایسے سامعین بھی شاید انہیں خال خال ہی مجسر ہوں گے کہ جتنی دل جمی سے انہوں نے تقریر سنی، اسی لیے ڈاکٹر صاحب نے اپنی تقریر میں اس ٹائم کو ہمیں زیادہ ٹائم عنایت کیا۔ تو ظفر علی چوہی صاحب کو بلانے سے پہلے میں یہ تو نہیں جانتا کہ وہ سرجن کیسے ہیں، اپنی فیلڈ میں کیسے ہیں، لیکن ایک ادارہ خواجہ محمد صفدر میڈیکل کالج وہ ان کی صفات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اور میں آپ کے لیے نہیں بلکہ ڈاکٹر صفدر محمد صاحب کے خدمت پہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس تعارف کو آپس میں بھی وہ متعارف ہیں،
कि पूरे पंजाब में शायद 25-26 मेडिकल कॉलेज, लेकिन सियालकोट में जब भी रिजल्ट आता है फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का, एमबीबीएस का, तो ये हमारा सियालकोट का जो गवर्नमेंट का कॉलेज है वो टॉप करता है। तो ये कोई मैं एक हादसाती बात होती है कि अगर एक दफ़ा अगर ये कॉन्स्टेंट हो, ये जो एक्सीडेंट्स है जो कॉन्स्टेंट हो, तो फिर ये हादसे की बात नहीं है। इसमें लाजमी इनका पीछे अपना विजन है, इनकी विजडम है, इनकी मेहनत है, इनकी तैयारदारी है, और मैं इन्हीं तमाम खूबियों की वजह से मैं ये समझता हूँ कि हमें अहले सियालकोट को उनका ये हम किसान उतार नहीं सकते। पूरे पंजाब से बच्चे यहाँ आए, लेकिन सियालकोट को, और एक डॉक्टर मैं बात करूँ आपने तुलसी साहब की बात की कि तुलसी साहब सियालकोट चिविंदे में भी हेडमास्टर रहे और कायदे अजम के 4-5 हाथ में खुद पढ़े हैं। एक डॉक्टर साहब के दोस्त हैं अहमद सईद साहब, उनकी किताब है बंच ऑफ लेटर्स, तो 4 हाथ चिविंदे में मोहम्मद शरीफ तुलसी साहब को मशहूर हुए। उस वक्त कोई डिस्ट्रिक्ट बोर्ड का कोई स्कूल था जहाँ वो हेडमास्टर थे, और जो सियालकोट में जब कायदे अजम तशरीफ लाए तो वो भी उन्होंने खत में उनसे डिस्कशन की कि मैं सियालकोट में आ रहा हूँ। तो ये इस हवाले से बहुत तारीखी हवाले हैं। जिस किताब को उन्होंने दी ग्रेट लीडर का हवाला दिया मुनीर अहमद मुनीर, उनका तल्लुक भी सियालकोट से, और जिसका बार बार उन्होंने हवाला दिया शबीर रोमानी की किताब, उनकी किताब को जो अंग्रेज़ी में तर्जमा किया जो कायदे अजम पढ़ते थे, वो भी मौलाना ज़फ़र अली खान की नस्बत सियालकोट से, बड़े ही हवाले सियालकोट से हैं। और आज डॉक्टर सरदार साहब ने जो खुशबू जहाँ फैलाई है ये भी हमें ता देर मसूर रखेगी, और मुल्तमस हूँ डॉक्टर ज़फ़र अली चौधरी साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं नहायत काबिल एहतराम डॉक्टर सदर महमूद साहब, ब्रिगेडियर जाफरी साहब, दीगर मेहमान गिरामी, मुअज़्ज़ज़ सामईन, डॉक्टर साहब की इतनी पुरतासीर और सहर अंगेज तकरीर के बाद मेरा कुछ कहना ज़्यादा मुनासिब नहीं लगता, लेकिन मैं 5-10 मिनट से आपकी समाज राशि करूँगा। डॉक्टर सफदर साहब मेरे लिए एक उस्ताद का दर्जा रखते हैं। मैंने वैसे इनके किसी स्कूल या कॉलेज या इस तरह कोई डायरेक्ट उस्ताद शागिर्द का ताल्लुक तो नहीं है, लेकिन मैं इनका जो कॉलम है वो तकरीबन रोज़ाना पढ़ता हूँ, और ये ताल्लुक़ मैं समझता हूँ कि एक स्कूल या कॉलेज के उस्ताद शागिर्द के ताल्लुक से कहीं बड़ा ताल्लुक है। और आज जब मैं लेट हो गया तो मैंने महसूस किया कि मेरी आज हालत ऐसे शागिर्द की है कि जब वो क्लास में लेट आए और उस्ताद लेक्चर ले रहा हो तो वो जो कैफियत होती है मेरी कैफियत थी, और शायद इसका इजहार मेरी वो ताकत गुफ्तगू में हो जो इस वक्त मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ। जब मुझे कहा गया कि डॉक्टर साहब सियालकोट में तशरीफ ला रहे हैं और वो अल्लामा इकबाल और कायदे आज़म के बारे में बात करेंगे, तो आप उस मजलिस की सदारत करें, तो मैंने सोचा कि मैं इस काबिल नहीं हूँ कि उस मजलिस की मैं सदारत कर सकूँ जिसमें डॉक्टर सफदर साहब अपने ख्याल का इजहार करें, लेकिन इसको मैंने अपनी खुशकिस्मती भी समझा। और पिछले 4 साल से जब मैं सियालकोट में हूँ इस मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल की हैसियत से, तो शायद कोई 7-8 दीवारें ऐसी होंगी कि मैं सियालकोट में रहा होऊंगा। सारा हफ्ता काम करने के बाद मैं सर हफ्ते को अपने घर चला जाता हूँ, और फिर मैं या इतवार की रात को या पीर की सुबह को आता हूँ। लेकिन मैंने कहा कि जब डॉक्टर साहब यहाँ आ रहे हैं तो ये शर्फ़े मेज़बानी मुझे हासिल होगा, मैं इसको मिस ना करूँ। डॉक्टर साहब की रवानी ख्यालात, और माशाल्लाह लग ये रहा था कि डॉक्टर साहब बोलते जाएं और हम सुनते जाएं, और शायद ये सारा दिन गुजर जाए और वो जो कायदे आज़म के बारे में इतनी खूबसूरत बातें हैं, पाकिस्तान की तारीख के बारे में जो बातें हैं,
वो ख़त्म ना हो और कोई भी यहाँ जो बैठा हुआ शख्स है वो बोर महसूस ना करे। मैं यही कहूँगा कि आज की महफिल में जो कुछ भी हम हासिल कर सके कायद आज़म की शख्सियत के बारे में, वो ऐसे पहलू थे जो आज मुझे उनका इदराक हुआ। ये शहर जो शहर इकबाल के नाम से जाना जाता है, इस शहर का एजाज है कि यहां पे उस शख्स की पैदाइश हुई जिसने पाकिस्तान का ख्वाब देखा। पाकिस्तान अल्लाह का एक मोजज़ा है, बेशक जैसे डॉक्टर साहब ने बहुत से हवाले दिए, 27 रमजान को पाकिस्तान के वजूद में आना और बहुत सी बातें, ये अल्लाह का एक मोजज़ा है। और मैं समझता हूं कि जब अल्लाह के मोजज़े ने होना होता है तो जो असबाब होते हैं वो भी अल्लाह तबारक व ताला ही पैदा करता है, और वो असबाब भी ऐसे होते हैं जिसमें अल्लाह की खुशनूदी भी शामिल होती है, और वो ऐसे लोग होते हैं जिनके किरदार भी ऐसे होते हैं जिनमें अल्लाह और रसूल की मोहब्बत भरी हुई। पाकिस्तान को मैं एक त्रिकोण की तरह देखता हूं, इट्स अ ट्रायंगल, जिसमें तीन चीजें हैं, एक अल्लामा इकबाल, दूसरे कायद आजम और तीसरा पाकिस्तान। ये तीन लाजमो मलजूम